अरे बेबी, वो देखो 6 करोड़ का अंडा लटक रहा है। अरे कल्लू डार्लिंग, तू तो बड़ा नॉटी निकला। वो देखो अंडा चोर आया। दूर बैठा कैलाश ये सब देखकर मन ही मन खुश होने लगता है। तभी कैलाश अपनी भैंस गर्लफ्रेंड के लिए बड़े बड़े चम्मच लेकर आने लगता है। ये साला ऐसे क्यों देख रहा है और ये बड़े बड़े चम्मच क्यों लेकर आया है। तभी कैलाश लड़की को उधर देखने को कहकर प्लेट से बिरयानी उठाकर खा जाता है। लड़की गुस्से में कैलाश को देखने लगती है। अरे बेबी, वो देखो कुत्ते की टट्टी। तभी कैलाश पूरे प्लेट की बिरयानी छट कर देता है। गुस्से में लड़की कैलाश को रोककर दूसरी तरफ देखने को कहती है। अरे बेबी, चुपचाप से आकर बैठ जाओ और ये सारा खाना खाओ। अरे बाप रे, ये साला हड्डी का ढांचा दो, पतेला खाना कैसे खा गया। कैलाश खाना खाकर जोर जोर से रोने लगता है।